हेलो एवरीबॉडी। मैं अपना रोनिन का फिर से इंजन में सेम नॉइज़ का नॉकिंग साउंड का आ रहा है, तो मैं ये वॉइस रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आप लोग भी देख लीजिए, जिसके पास रोनिन है या वो लोग के पास भी सेम नॉइज़ है, क्योंकि सर्विस सेंटर वाला बोल रहा है कि ये नॉइज़ कॉमन है, सब रोनिन में आ रहा है। तो आप लोग भी सुन लीजिए कैसा साउंड है। तो हाय एवरीबॉडी। तो ये नॉइज़ अभी भी इंजन से आ रहा है, आफ्टर इंजन खोल के समथिंग चेंज करने के बाद भी। मैंने ये चीज़ लास्ट टाइम वो लोग से डिस्कस किया था। वो लोग बोल रहे हैं कि इतना नॉइज़ सब रोनिन में आ रहा है, ये कॉमन नॉइज़ है। पर मेरे एक्सपीरियंस से जितना भी गाड़ी मैंने चलाया हूँ, इसमें कॉमन नॉइज़ तो नहीं है ये। वो एक एक्स्ट्रा नॉइज़ है उसमें, एक तरह से एक्स्ट्रा नॉइज़ आ रहा है जब पिकअप दे रहे हैं। सिंगल में ये नॉइज़ कम आता है, जब मैं अकेला चलाता हूँ तो वो नॉइज़ कम आता है। तो अभी तो मेरे पास पिलियन में लोग बैठा है, देखे। तो आप लोग भी कमेंट कर दीजिए, आप लोग का रोनिन से भी एक ऐसा अलग सा कुछ नॉइज़ है, सब ये नॉइज़ को फेस कर रहे हैं। तो मुझे भी थोड़ा हेल्प रहेगा उससे, क्योंकि मैं ऑलरेडी बहुत बेजार हूँ TVS से, उसका टर्म्स एंड कंडीशन, उसका क्वालिटी से। क्योंकि मेरा इंजन खोल दिया वो लोग ने अराउंड 900 किलोमीटर में। प्रॉब्लम शुरू हुआ था 400 किलोमीटर में। वही लोग ने बोला था कि मुझे एक फर्स्ट सर्विस तक गाड़ी चलाओ। प्रीवियस वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। तो प्रॉब्लम ये हुआ था, तो देखते हैं। ये मंडे ट्यूसडे मेरा और एक दिन छुट्टी है, मैं वो लोगों को ताकि और एक बार दिखाऊंगा
और ये वीडियो में वो लोग को भी शेयर करूँगा कि ये नॉइज़, इसमें जो भी नॉइज़ आ रहा है इंजन से, ये क्या कॉमन है या कुछ एक्स्ट्रा नॉइज़ आ रहा है, इससे करके मैं शेयर करूँगा। TVS का गाड़ी अच्छा है, रॉनिन नॉट बैड, बाइक बहुत अच्छा है, सब कुछ अच्छा है यार, पर CBS का कस्टमर सपोर्ट अच्छा नहीं है। वो लोग का एक बार बिजनेस हो गए तो हो गया, ये टाइप का सपोर्ट है। तो फाइनली मैं भी अपना जहाँ पे काम करता हूँ वहाँ मैं पहुँच गया हूँ। मेरा गाड़ी चलाता हूँ मैं यहाँ से। थोड़ा हेल्प करके वीडियो को थोड़ा वायरल करके थोड़ा कंपनी को कुछ तो इफ़ेक्ट पड़े, वो मैं चाहता हूँ। चलो भाई, मेरा तो ये हाल कर दिया लाइफ में, पहला बाइक, इतना बेजान हूँ। इससे अच्छा तो मैं सेकंड हैंड बाइक खरीदूँगा। ऑलरेडी इंजन एक बार खोल दिया है, वो लोग ने खोल के पैकिंग करके पार्ट चेंज किया है। अगेन मेरे हिसाब से सेम नॉइज़ अगेन आ रहा है, पर वो लोग अगेन वो नॉइज़ को एक्सेप्ट करने के लिए रेडी नहीं है, वही है। तो आप लोग देख लीजिए आप लोग का बाइक में कैसा नॉइज़ है, क्योंकि ये नॉर्मल नॉइज़ तो नहीं है। मैंने भी 3-4 बाइक चलाया हूँ, ये नॉर्मल नॉइज़ नहीं है। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो।